एक दफ़ा का ज़िक्र है, हिंदुस्तान के एक राजा के बाग में एक माली और मालन रहते थे। बाग में उनका छोटा सा घर था। एक दिन एक जादूगर बाग में आया और मालन से कहा कि वो भूखा है, क्या कुछ खाने को मिल सकता है। मालन ने उसे बेहतरीन खाना और फल खाने के लिए पेश किए। जादूगर मालन की मेहमान नवाजी से बहुत खुश हुआ। उसने खुश होकर उनके लिए बेटे की दुआ की। जादूगर की दुआ कबूल हो गई। माली और मालन के घर एक बेटा पैदा हुआ, लेकिन वो बहुत छोटा था। उसका कद एक हाथ जितना था। एक दिन मालन ने माली से कहा कि अगर हमारा बेटा बड़ा होता तो हमारे लिए गधे पर घास और लकड़ियाँ लेकर आता। छोटा बौना फौरन बोला, मुझे गधे के कान पर बिठा दें, मैं अभी जंगल में जाता हूँ। माली और मालन हंसने लगे। कुछ दिन के बाद माली ने कहा कि अब नन्हा बौना मेरा हाथ बटाने के काबिल हो गया है। मालन बोली, लेकिन ये बहुत शरारती भी हो गया है। मुझे इसकी दिन रात फिक्र रहती है। कभी ये कमल के फूलों पर बैठकर नदी की सैर करता है, कभी ये परिंदों पर बैठकर हवा में उड़ता है, दरिया पर नहाने चला जाता है। खुदा खैर करे। एक दिन नन्हा पौना दरिया में नहा रहा था कि एक सुनहरी मछली ने उसे निगल लिया। मछेरा उस मछली को लेकर बादशाह के दरबार में ले आया। मछली में से आवाज़ आई, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। बादशाह और मलका बहुत हैरान हो गए और मछली का पेट चाक करने को कहा। नन्हा बौना हंसता हुआ मछली के पेट से बाहर आ गया। बादशाह ने हुक्म दिया कि नन्हे बौने के लिए शाही लिबास, खूबसूरत ताज और नन्ही तलवार तैयार की जाए। बादशाह और मलका दोनों उसे बहुत प्यार करते। एक दिन नन्हा बौना तितली पर बैठ गया। वो उसको लेकर बाग में इधर उधर उड़ने लगी। अचानक नन्हा बौना तितली पर से गिरा और उसकी टांग टूट गई। बादशाह और मलका बहुत परेशान हो गए। उन्होंने शाही तबीब को बुलाया और उसका इलाज करवाया और वो ठीक हो गया। बादशाह और मलका बहुत खुश हुए और तबीब को बहुत सा इनाम दिया। रात के वक़्त महल में जश्न मनाया गया। परियों का नाच हुआ और दावत में तरह तरह के खाने पेश किए गए। माली और मालन भी कभी कभी महल में आते और नन्हे बौने को देखकर बहुत खुश होते। बादशाह की कोई औलाद ना थी। उसने नन्हे बौने को अपना बेटा बना लिया। जादूगर ने जादू के ज़ोर से उसे बड़ा कर दिया। जब बादशाह बूढ़ा हो गया तो उसके बेटे को बादशाह बना दिया गया। उसने बड़ी खूबी से सल्तनत का काम चलाया और रियाया भी उससे बहुत खुश रही।